बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी ठीक हैं। आप सब भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक होंगे। आज मैंने पंजाबी चिकन पिज़्ज़ा बनाया है और साथ सब्ज़ चटनी सिरके वाली बनाई है। चलिए शुरू करती हूँ। एक गिलास मेरे पास मिल्क है, हस्बे ज़रूरत नमक, 2 टेबलस्पून मेरे पास ऑयल है, 2 टेबलस्पून मेरे पास शुगर है, ये 6 कप छाना हुआ मैदा, ये वाले 6 कप मैदा है मेरे पास, ये वाले 3 पैकेट हैं खमीर यीस्ट मैंने पानी में भिगो दी थी। इसको मैं ग्राइंड करूंगी कुछ सेकंड के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इसमें अब ईस्ट डालूंगी, इसमें 1 गिलास दूध डालूंगी, ये इसमें अब नमक जाएगा हस्बे ज़रूरत, में शुगर जाएगी, इसमें ऑयल जाएगा, अब इसमें हस्बे ज़रूरत पानी जाएगा। अब मैंने आटा जो है गूंद दिया है, अब इसको मैं बंद डिब्बे में रख दूंगी कुछ 4 घंटे के लिए। अब डब्बे को मैं थोड़ा ऑयल लगा लूंगी, ठीक है। तो मैं इसको पक्का बंद कर दूंगी, इसको हवा ना लगे। डब्बा आपने बड़ा लेना है क्योंकि ये ना खमीर होगा ना जब तो बहुत ज्यादा बन जाएगा, ठीक है। तो इसलिए मैंने डब्बा बढ़ा लिया है। चूल्हा मैंने ऑन कर दिया और 2 टेबलस्पून इसमें ऑयल जाएगा, ये 2 टेबलस्पून इसमें जाएगा अदरक और लहसुन का पेस्ट फ्रेश। ये मैंने 4 पाउंड मेरे पास थाई का गोश्त था, मैंने इसको छोटी छोटी बोटियां कर ली हैं, ठीक है। अब इसको मैं भूनूंगी अच्छे तरीके से। ये मैंने ना देखें पहले इसका पिंक कलर था, 4 मिनट हो गए हैं मुझे इसको तेज़ आंच पे पकाते हुए, तो अब इसका वाइट कलर हो गया, ठीक है। 4-5 मिनट मैं और पकाऊंगी, तेज़ आंच ही रखूंगी और ये पानी वगैरह खुश्क हो जाएगा, फिर उसमें मसाले डालूंगी। टीस्पून इसमें लाल मिर्च जाएगी, कुटी हुई काली मिर्च जाएगी टीस्पून। मैंने सूखा धनिया और ज़ीरे को मैंने भुना था, उनको मैंने मोटा मोटा कूट लिया है लंगरी में, और ये 1 टेबलस्पून जाएगा। तो नमक, टीस्पून छोटी सी हल्दी, तंदूरी मसाला 1 टेबलस्पून। इसको 5 मिनट तेज़ आंच पे भूनूंगी। ये मसाला अच्छी तरीके से भून चुका है, इसको बेक करना होता है ना, तो अब ठीक है। आप देख सकते हैं इसमें, देखें कोई ऑयल नहीं है, ठीक है। आप देख सकते हैं इसमें कोई ऑयल नहीं है। ये 4 मेरे पास शिमला मिर्चें हैं, बड़ी वाली जो हैं, ठीक है। चकोर में मैंने काट ली हैं, तो बीज मैंने इसके निकाल लिए थे, ठीक है। 2 है रेड, 2 येलो, 2 ग्रीन और 2 ऑरेंज, ये भी इसी में जाएंगी। 1.5 पाउंड मेरे पास मटर है फ्रीज हुए, और 1 डिब्बा है मेरे पास छोटा कॉर्न का, उसको मैंने वॉश कर लिया है, और 4 प्याज थे मेरे पास लंबे लंबे मैंने काट लिए हैं, मैं डालूंगी। अब मैंने इनको खाली मिक्स करना है, चूल्हा जल रहा है, ठीक है।
खाली मैंने मिक्स करके तो चूल्हा बंद कर देना। जो उसमें पानी वगैरह होगा वो भी ख़त्म हो जाएगा और मसाला सारा मिक्स हो जाएगा। इसको मैंने सबको मिक्स कर दिए। इसमें कोई पानी वगैरह नहीं था क्योंकि मैंने काट के नहीं धोई, पहले मैंने धो ली थी। ठीक है, शिमला मिर्ची फिर पानी नहीं होता। तो ये देखें, ये माशाल्लाह से मिक्स हो गया। अब मैंने चूल्हा बंद कर दिया। मैंने चूल्हा ऑन कर दी है और 2 टेबलस्पून मेरे पास है ज़ीरा, 2 टेबलस्पून है सूखा साबुत धनिया। अब इनको मैं हल्का सा फ्राई करूँगी। तो देखिए जला नहीं है, इसने कलर भी इतना हाफ चेंज नहीं किया। ठीक है, तो मैं अब इसको मोटा मोटा कूट लूँगी। ठीक है, ये डन हो गया। ये देखिए, इसमें मैं ज़ीरा और सूखा धनिया साबुत कूट लूँगी। इसका टेस्ट अलग से होगा, मशीन में नहीं करना। पिज़्ज़ा सॉस है, सूखा धनिया और ज़ीरा जो मैंने भुना था कूटा था वो है 1 टेबलस्पून। ये वाटर है हस्बे ज़रूरत। अब इसमें जाएगा ये पिज़्ज़ा सॉस, और इसमें ये जो मैंने आपको बताया ये जाएगा। 1 टीस्पून पकौड़ा मिर्च भी जाएगी, पानी जाएगा। इसको बनाना होता है। ठीक है, ये देखिए अच्छे तरीके से ये माशाल्लाह से ये मिक्स हो गया, ना इतना गाढ़ा और ना इतना पतला है। ये सॉस तैयार है पिज़्ज़े का। मोज़रेला हम ये चीज़ इस्तेमाल करते हैं, ये वाली हलाल है। ये ओरिगेनो है, हम पिज़्ज़े के ऊपर इसको छिड़केंगे जब पेस्ट लगाएंगे। तो तब ब्लैक जैतून पेपर है मैंने काट ली है, और ग्रीन जैतून पेपर है मैंने काट ली है। ये देखिए माशाल्लाह से बड़े अच्छे तरीके से खमीर हो गया और नरम नरम है। ठीक है, तो बड़े अच्छे तरीके से खमीर हो गया। ठीक है, ये मैंने पिज़्ज़े के लिए ले लिया आटा। ठीक है, इसका मैं बाउल बनाऊंगी। बेलूंगी। ये ट्रे है, इसमें मैं ऑयल लगाऊंगी। मैंने इसको अपने हाथों से फैला दिया। ठीक है, ये माशाल्लाह से अब रोटी मैंने इसकी बना दी। अब मैं इसको रेडी करने लगी हूँ। अब मैं इसके ऊपर सॉस लगाऊंगी। इसके ऊपर मैं अब थोड़ी सी चीज़ फैलाऊंगी। अब मैं इसके ऊपर जो मैंने मिक्सचर बनाया था वो डालूंगी। अब मिक्सचर जो है मैंने डाल दी है। ठीक है, अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सा ये डालूंगी। जैतून में कुछ डालूंगी इसके ऊपर ग्रीन वाले, और कुछ मैं ब्लैक वाले जैतून डालूंगी। दोबारा चीज़ डालूंगी। अब ये मैंने चीज़ भी इसके ऊपर डाल दी है। ठीक है, चलो जी ओवन में इसको रखने लगी हूँ। 450 पे मैंने ओवन जला दी है, तो 10 मिनट से मैंने ओवन जलाया हुआ था।
चूल्हा बंद करती है। निकालूंगी माशाल्लाह से। ये माशाल्लाह से देखें पिज़्ज़ा मेरा रेडी हो गया है। और इसकी पिछली साइड भी देखें बड़ी अच्छे तरीके से पकी हुई है। ठीक है, माशाल्लाह से देखें कितने अच्छे तरीके से ये माशाल्लाह से रेडी हो गया है मेरा पिज़्ज़ा। ये पुदीने डंडियों समेत, क्योंकि इसकी डंडियाँ जो है ये पकी हुई नहीं है। ठीक है, वॉश कर लिया मैंने। प्याज है सब्ज़ फ्रेश वाले, ये धनिया फ्रेश वाला मैंने काट लिया मोटा मोटा। ये 2 मिर्ची हैं बड़ी वाली, ये इतनी कड़वी नहीं होती, इनका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। ये 1 टमाटर साबुत है और 1 हाफ है, 1.5 टमाटर है, मैंने काट लिया मोटा मोटा और वॉश कर लिया था। ये लहसुन के 10 फ्रेश पीस हैं, मैंने छिलका उतार लिए। हस्बे ज़रूरत नमक, 2 टेबलस्पून इसमें सिरका जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह से बड़ा मज़ेदार बना है। अल्लाह करे तो आपकी भी रेसिपी ऐसी मज़ेदार बने इंशाल्लाह। शुक्रिया बहुत बहुत मेरी रेसिपी देखने के लिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरी रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें। और मुझे भी दुआ में याद रखें, मैं भी आपको दुआ में याद रखूँगी इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।